आ पेली बाजू जाऊ है, पेली बाजू अच्छी से। क्या नाम है आपका? धीरू भाई। धीरू भाई। कौन सा गांव आपका? खोरवाड़ नवापुरा। खोरवाड़ नवापुरा। बराबर। कैसा ट्रीटमेंट लग रहा है आपको? बहुत अच्छा लग रहा है। बराबर। कौन आता है आपके यहाँ ट्रीटमेंट करना? और निखिल शर्मा। निखिल शुक्ला। निखिल शुक्ला आता है। निखिल शुक्ला आता, शर्मा नहीं शुक्ला। हाँ, बराबर। शुक्ला। कैसा है निखिल जी का ट्रीटमेंट? बहुत बढ़िया। बहुत बढ़िया। 2-3 साल से हमको अनुभव है। 3 साल से ट्रीटमेंट कर रहे हैं आप? हाँ, 3 साल से। अगली बार 1300 मन निकला था। और अगली साल तीसरी साल 1300 मन निकला था। हाँ। और अगली साल 1250 मन निकला। हाँ। और एक ही बारी तोड़ी है, 28 मन निकला है। मतलब एक बार तुड़ाई में अभी 28 मन निकल गया। हाँ, प्रोडक्शन अब तो 70-80 मन हो जाएगा। लास्ट ईयर कितने लाख की वाड़ी हुई थी आपकी? 4 लाख की 1 बीघा। 1 बीघे में 4 लाख का हुआ? हाँ, गए साल। गए साल। उसमें खर्चा कितना है आपका? 1.5 लाख मजदूरी साथ है। मतलब 2.5 लाख का बीघा आपको बचत हुई पूरी? 2.5 लाख का। बराबर। तो मतलब आप श्री सिद्धि कंपनी से शुक्ला जी का पूरा ट्रीटमेंट करते हो? वो पूरी तरह से, अच्छी तरह से 7 दिन के वो ने दवा बताई है। हाँ। वही हम लगा रहे हैं। बिल्कुल बिल्कुल। चलो अच्छा, इस साल भी आपको तो बाड़ी अच्छी दिख रही ना? बहुत बढ़िया दिख रही है। अगली बार ऐसी नहीं थी। अच्छा, मतलब अगली साल से भी इस साल तुम्हारी बाड़ी अच्छी है? हाँ, अगली साल से अच्छी है। वो तो दिख रहा है। देखो ये मैं वीडियो बना रहा हूँ, इसमें तो पूरा फ्लावरिंग देखिए आप, कितना जबरदस्त फ्लावरिंग है इसका। आप लोगों की भी मेहनत है। मैं दवाइयाँ लिखता हूँ, ऐसा है, और आप लोग फॉलो अप भी बहुत अच्छा करते हो। केवल लिखने से ही कुछ नहीं होता है, जब आप लोग डालोगे तभी तो रिजल्ट आएगा। वो ये देखो तो खरा, सही तरह से मिर्ची है। कब तुड़ाई की अभी? 6-7 दिन हुआ है। हाँ, अभी फ्लावरिंग देखिए आप। जब फ्लावर है तो ये मिर्ची में सारे कन्वर्ट होंगे ना फ्लावर, तो बहुत बढ़िया, शानदार।